की है गीत गोपियों की पीड़ा, ये यक्ष प्रिया के बादल हैं। है गीत गोपियों की पीड़ा, ये यक्ष प्रिया के बादल हैं। मरुथल पर बहता पानी है, मरुथल में बहता पानी है, पत्ती पर पड़े ओस जल हैं, ये अक्षर अविनाशी हैं। पढ़ना इन्हें जतन से पढ़ना, पढ़कर फिर इनको धर देना। पढ़ना इन्हें जतन से पढ़ना, पढ़कर फिर इनको धर देना। चित्रकूट के ये चंदन हैं, इनसे कभी तिलक कर लेना। ये कबीरा के मगहर हैं तो ये तुलसी के काशी हैं, ये अक्षर अविनाशी हैं। ऐसी गीत चेतना के सामर्थ्यवान युवा हस्ताक्षर, जिनका नाम ही स्वयं राघव है, मैं प्रिय राघव शुक्ल, जो शाहजहानपुर की धरती से आए हैं, शहीद भूमि से आए हैं, उनका जैसा भी मन हो काव्य पाठ करके इस कवि सम्मेलन को ऊंचाइयां दें। लेकिन एक बार आप सब अपनी आश्वस्त की तालियां बजा करके उन्हें आश्वस्त करें कि उनका को सुनने का मन हम बना दें। सम्मानित मंच और हमारे सामने उपस्थित श्रोतागण, सभी को मेरा सादर प्रणाम। और भगवान राघवेंद्र सरकार के चरणों में एक छंद निवेदित कर रहा हूं। जैसा कि कहा जाता है कि राम से बड़ा राम का नाम, और तुलसी बाबा कह गए हैं कि राम नाम में दो अक्षर हैं, एक छत्र एक मुकुटमणि, रा और मा। क्या कहने? तो सुनिएगा पहला छंद। वाह। कि राम नाम स्वर्ण, नाम का है जो प्रधान वर्ण, अक्षर समूह में वो मात्र एक छत्र है। वाह। रा जो होता है अक्षर के ऊपर लगता है छत्र रूप में, और मा जो है वो बिंदु के रूप में भी लग सकता है। कि राम नाम स्वर्ण, नाम का है जो प्रधान वर्ण, अक्षर समूह में वो मात्र एक छत्र है। वो नाम का द्वितीय वर्ण अद्वितीय है समग्र, बिंदु रूप में कहीं चमक रहा नक्षत्र है। बहुत अच्छे। ओ राम नाम जाप का सुनो महाप्रताप, काट दे समस्त पाप, राम ही तो यत्र तत्र है। यत्र तत्र। ओ राम नाम बीज मंत्र, राम ही परम संयंत्र, राम नाम से लिखा हृदय का भोज पत्र है। राम नाम से लिखा हृदय का भोज पत्र है। कहने राघव, राम नाम से लिखा हृदय का भोज पत्र है, क्या तुकांत इस्तेमाल। और जो हमारे राम जी हैं, उनकी हमारे हिंदी महीनों में यात्रा कैसी है, चैत्र माह से लेकर फागुन मास तक, सुनिएगा। कि चैत्र जन्म ले अनंत, हो वैशाख के बसंत, ज्येष्ठ ग्रीष्म ताप में ज्वलित धरा के चीर हो। चैत्र जन्म ले अनंत, हो वैशाख के बसंत, ज्येष्ठ ग्रीष्म ताप में ज्वलित धरा के चीर हो। ओ तुम अषाढ़ मेघ नीर, श्रावण के हो समीर, भाद्रपद में तुम जलद घटा समान वीर हो। ओ अश्विन करो संहार, कार्तिक में दीप हार, मार्ग शीर्ष जानकी मिलन को तुम अधीर हो। ओ पौष की हो शीत, माघ मास के हो मीत, और फाल्गुन के रंग में रंगे हुए शरीर हो। फाल्गुन के रंग में रंगे हुए शरीर को। राघव राघव, बड़े कवियों का आशीर्वाद मिल रहा है इस छंद पे। एक बार आप सब भी अपनी तालियों का आशीर्वाद प्रिय राघव को दीजिए। वाह वाह वाह। और जो गीत आपको सुनाने आए हैं, उसकी भूमिका में एक छोटा सा गीत 2 मिनट का है, सुनिएगा। स्वागत है। कवि धर्म का निर्वाहन भी है, हमारे मंच के समस्त कवियों को समर्पित कर रहा हूँ। वाह। कवि जब भी कविता लिखता है, शरणागत हो जाता है, शरणागत हो जाता है। कवि जब भी कविता, जो मना स्थिति है कविता लिखने की कवि की, वो क्या है, सुनिएगा। कवि जब भी कविता लिखता है, शरणागत हो जाता है, शरणागत हो जाता है। शब्द चयन करता है मानो मानस का पारायण करता, भरता भाव हृदय के मानो शालिग्राम पर तुलसी धरता। अक्षर अक्षर लिखता मानो माला जपता, राम नाम की पंक्ति पंक्ति पर कर लेता है पूरी यात्रा चार धाम की। किसी क्रौंच के शर लगने पर
वो आहत हो जाता है, कवि जब भी कविता लिखता है शरणागत हो जाता है, शरणागत हो जाता है। जब कविता में पीर उपजती तब तब वेणु बजा लेता है, कहीं प्रेम को पाकर अपने उर का कक्ष सजा लेता है। जब उत्साह चरम पर होता तब तब शंख उठा लेता है, और भक्ति में व्याकुल होकर वो राघव को पा लेता है। पुनः साध्य को पाने के हित साधन रत हो जाता है, कवि जब भी कविता लिखता है शरणागत हो जाता है, शरणागत हो जाता है। और बस एक अंतिम गीत पढ़ के अपना स्थान लेंगे। हमारा छोटा भाई रामायण बैठा है और बहुत ही मन से सुन रहा है, सुनिएगा। गीत की भूमिका बस इतनी है कि जब हम हर तरफ से हताश निराश हो जाते हैं, संबंधियों से भी ठोकर खाते हैं, मित्रों का भी साथ नहीं मिलता, परिवार भी उदासीन होता है, तब हम किसके सामने अपना दुख रोते हैं, सुनिएगा। कौन सुनेगा किसे सुनाए अंतस की निह शब्द कथाएं, शोक निराशा आहें आंसू टूटे सपने असफलताएं, दिन में बेसुध और रात में हम जागे जागे रो लेते हैं राम तुम्हारी मूरत के आगे, रो लेते हैं राम तुम्हारी मूरत के आगे। कठिन समय विपरीत घड़ी है, विपदा सम्मुख सदा खड़ी है, दोनों पैरों में बेड़ी है हाथों में हथकड़ी पड़ी है, जितने भी सुलझाए उतने ही उलझे धागे, रो लेते हैं राम तुम्हारी मूरत के आगे, अरे रो लेते हैं राम तुम्हारी मूरत के आगे। और क्या स्थितियां हैं, मन में सब संताप भरा है, जख्मों का भी रंग हरा है, मन अधीर है पहले से ही, दिल भी सहमा डरा डरा है, सबसे लुकते छिपते बचते हम भागे भागे, रो लेते हैं राम तुम्हारी मूरत के आगे, रो लेते हैं राम तुम्हारी मूरत के आगे। गीत का अंतिम बंद है। ठोकर जब जब लगी हमारे सदा बढ़े हैं हाथ तुम्हारे, मुख से निकली चीख साथ में कंठ तुम्हारा नाम पुकारे, एक तुम ही हो मेरे रघुबर जग सुना लागे, रो लेते हैं राम तुम्हारी मूरत के आगे, अरे रो लेते हैं राम तुम्हारी मूरत के आगे।